आज हमारे पास ये फ़ोन पार्सल से आया है। ये फ़ोन है नोट 10 प्रो। एक भाई ने हमारा वीडियो देखा था, उसको फ्रंट कैमरे में प्रॉब्लम थी। इसका फ्रंट कैमरा नहीं चल रहा है, बैक कैमरा चल रहा है, बट फ्रंट पे क्लिक करते ही बैक ही चलता है, फ्रंट चलता ही नहीं है। इस भाई को एक प्रॉब्लम और भी है कि फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है। कोई साउंड की आवाज़ नहीं है। वॉल्यूम फुल है, कोई साउंड नहीं है। फ़ोन पूरा ओके काम कर रहा है। सीपीयू की प्रॉब्लम है। सीपीयू को ठीक से रिवॉल्व करके लगाएंगे, दोनों चीज़ें चलने लगेगी। फ़ोन को ओपन कर लेंगे। बैक को थोड़ा पहले मैंने हीट कर दिया है ताकि आराम से खुल जाए। हीट का टेम्परेचर 100 डिग्री रहता है। इतने तक पे आपका फ़ोन बिल्कुल सेफ़ है। कांच का रहता है, थोड़ा ध्यान से ईज़िली खुल जाएगा। ज़्यादा जोर नहीं लगाना है। आजकल तो प्लास्टिक में ही आता ज़्यादातर ही, बट कुछ मॉडलों में अभी भी जो प्रीमियम मॉडल है उसमें कांच का ये बैक पैनल आता है। सस्ते फ़ोनों में सब में प्लास्टिक का आता है। हल्के हल्के शेक करने से इसके जो नीचे गैस किट रहती है हट जाएगी अपनी जगह से, और ये हमारा ढक्कन हट गया बिल्कुल सेफली। स्क्रू खोलेंगे, देखिए सील पैक है, अभी तक खुला नहीं है सेट। दोस्तों मेरे पास कई सारी क्वेरी आती हैं, मैसेज आते हैं कि हमारे फ़ोन में दिक्कत है, किसी ने हमारे फ़ोन का कैमरा भी चेंज करके देख दिया है बट ये दिक्कत ठीक नहीं हुई है, या फिर कोई 4,000 रुपये 5,000 रुपये तक मांग रहा है। सर्विस सेंटर वाले 7-8 हज़ार रुपये बता रहे हैं। दोस्तों इतना ज़्यादा परेशान होने वाली कोई बात नहीं, आप हमारे पास आइए और हम आपका कर देंगे। अपने फ़ोन का जो भी ज़रूरी बैकअप हो वो आप ले लीजिए। इसमें ओक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है, इसी वजह से ऑलमोस्ट सभी फ़ोनों में दिक्कत आ रही है Mi 10 Pro में। अपडेट के टाइम बहुत ज़्यादा CPU हीट हो जाता है, जिससे उसकी जो नीचे की कनेक्टिंग वाली वॉल्स रहती हैं जिससे वो मदरबोर्ड पर कनेक्ट होता है वो ड्राई हो जाती हैं। तो CPU को पहले मदरबोर्ड से हटा के फिर उसकी क्लीनिंग करके दोबारा नई वॉल्स बना के मदरबोर्ड पर लगा देंगे। थोड़ा सेफली निकालना है। यहाँ पे साइड में फिंगरप्रिंट है, एकदम ओके। सेट चालू है, सेट को बंद कर देंगे सीधा। बैटरी हटा दी हमने। थोड़ा सेफली से कैमरा हटा देंगे। ये इसकी एंटीना वायर रहती है। ये फ़ोन का बैक साइड मदरबोर्ड का, जहाँ पे इसके नीचे CPU रहता है। एकदम सील पैक है। इसकी सील को कट करके इसका CPU रिपेयर करेंगे, बाकी कैमरा भी हटा देते हैं। दोस्तों में सील इस तरीके से कट करनी है, जितना हमें काम करना है केवल उतनी ही सील कट करनी है, बाकी सील हमारे को कट करने का कोई बेनिफिट नहीं है। उससे कई बार फ़ोन के इंटरनल ट्रैक भी डैमेज हो जाते हैं। हम केवल उतना ही कट करेंगे जितने की हमें ज़रूरत है, जितने पे हमारा CPU निकल जाए। नीचे वाली साइड से इतने की ही ज़रूरत है कि हम ब्लेड लगा सकें नीचे से। साइडों में थोड़ा CPU के ऊपर आ रहा है तो साइडों से थोड़ी सी कटिंग करनी पड़ेगी, थोड़ा केयरफुली। लोहे की पत्ती होती है, हाथ में ना लग जाए आपके, कभी काटें तो बहुत आराम से। कंपनी ये शील्ड इस तरह से लगा के देती है ताकि पानी वगैरह ना जाए बोर्ड में, और थोड़ा सा ये
सीपीयू के और अदर आईसीयू के हीट को जो है एब्जॉर्ब करती है, फैला भी देती है, जाकि आईसी ज़्यादा हीट होकर ख़राब ना हो। बट फिर भी ये जो क्वालकॉम का ओक्टा कोर प्रोसेसर है, इसमें प्रॉब्लम है, ये बहुत जल्दी हीट हो जाता है। अब इसको बोर्ड से हटा देंगे हम, हीटअप करेंगे 350 डिग्री पे। देखिए नीचे सारी बॉल्स हैं, सारे कनेक्शन होते हैं अलग अलग, एक तरीके से वायरिंग है ये। पूरा इसको क्लीन कर देंगे। तो यही जो है ड्राई जाती है एक टेम्परेचर पे आके, इस वजह से ये दिक्कत फेस होती है कि कभी फ्रंट कैमरा बंद हो जाता है या बैक कैमरा बंद हो जाता है या साउंड आना बंद हो जाता है या फिर किसी किसी कस्टमर को नेटवर्क भी आने बंद हो जाते हैं, नो सर्विस आ जाता है फ़ोन में, बेस बैंड चले जाते हैं फ़ोन के। सब इसी से ही प्रॉब्लम है, 90% ज़्यादातर इसी से दिक्कत आती है। हाँ, अगर वाटर डैमेज है या फिर सेट गिरा वगैरह तो अलग केस हो सकता है। नेचुरली ये फॉल्ट इसी से आता है Mi Note 10 Pro में। मैं बिल्कुल आपको डिटेल में वीडियो इस वजह से दिखा रहा हूँ ताकि आप देखिए इसमें हम क्या करते हैं, हमारी मेहनत कितनी है। ये नीचे इसमें ब्लैक पेस्ट रहता है, जो भी दुकानदार भाई देख रहे हो जो इसको इस तरीके से करना चाहें वो कर सकते हैं, बिल्कुल सेम प्रोसेस से, ताकि आपके कस्टमर वापस ना जाएं। हमें ध्यान रखना है नीचे का कोई भी ट्रैक जो है डैमेज ना हो, बिल्कुल हल्के हाथ से काम करना है। जितनी भी ब्लैक पेस्ट है सारी हटा देनी है। जब ये पूरा क्लीन हो जाएगा तभी सीपीयू दोबारा से ठीक से लग पाएगा। ये बची हुई जो ब्लेड है, वेस्टेज जो है सारी ब्लेड से एक तरफ इकट्ठी कर देंगे ताकि ये डीप क्लीन हो जाए। अगर थोड़ी सी भी इसके नीचे ग्लू रह जाती है या फिर कुछ भी कचरा आ जाता है तो सीपीयू अपनी जगह सही साइड नहीं बैठेगा और फ़ोन चालू नहीं होगा। तो थोड़ा सा ध्यान देना है इसी टाइम पे। दोस्तों बिल्कुल डीप रिपेयरिंग है। क्लीन हो गया है। थोड़ा इसको किसी रुई वगैरह से या कपड़े वगैरह से क्लीन कर लेंगे। मैं रुई का यूज करता हूँ क्योंकि जो भी इसमें वेस्टेज है वो फंस जाती है साइडों में चारों ओर, और रुई से अच्छे से क्लीन हो जाती है। ये दोस्तों हमारा मेजिंग का ब्रश है। इसके आगे सिल्वर के जो टीट हैं वो लगे हुए हैं जो बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर देते हैं, डीप क्लीन कर देते हैं साइडों तक जाके। जिससे कोई ट्रैक काला पड़ा हुआ हो वो एकदम क्लीन हो जाता है, चमक जाता है। देखिए पूरा एकदम नीचे से चमक गया है। जिस टाइम पे हमने सीपीयू रिमूव किया था उस टाइम की कंडीशन और अब की कंडीशन देखिए एकदम चमक गया। अब इस पर सीपीयू लगाएंगे, एक ही बारी में हो जाएगा कनेक्ट। अभी हमें सीपीयू भी क्लीन करना है, तो अब नेक्स्ट नंबर सीपीयू का है। ये हमारा सीपीयू है। सीपीयू को हमने ट्रे में लगा दिया है। सीपीयू पे भी जो ब्लैक ग्लू है वो सीपीयू की ओर भी चिपकी हुई है।
इसको भी क्लीन करना पड़ेगा। थोड़ा ध्यान से करने का काम है कि सीपीयू पे कोई स्क्रैच ना पड़े। देखिए जो भी सारा ब्लैक पेस्ट था सारा हटा दिया। अब जो इसके ट्रैक काले पड़ गए हैं अपने इमेजिंग वाले ब्रश से क्लीन करेंगे, एकदम ये चमक जाएंगी बॉल्स। अब इसको PPD 183 से रिवॉल्व करेंगे, इसके स्टेंसिल लेकर डायरेक्शन बैठाएंगे। ये देखिए एकदम चमक रही है। PPD 183 है, अच्छे से भर देंगे पहली बारी में ही। देखिए एक बारी बनने पे तो बॉल्स काफ़ी छोटी बनी है, एक बारी और PPD इसके अंदर भरेंगे ताकि बॉल्स अच्छी और मोटी बने, कस्टमर को दोबारा जल्दी से दिक्कत ना आए, उसके 2-3 साल आराम से निकल जाएं। देखिए बॉल अच्छी और मोटी बनी है, एकदम परफेक्ट काम करेंगी। थोड़ा फ्लक्स लगा के CPU पेस्ट कर देंगे। थ्री 300 डिग्री पे आराम से एकदम बढ़िया लगेगा। 320 350 तक आप यूज कर सकते हैं। टाइम बचाने के लिए थोड़ा सा मुझे फास्ट फॉरवर्ड करना पड़ेगा, थोड़ा भी सही बैठा नहीं है, बारी थोड़ा सा हटा के फिर लगाना पड़ेगा। ये इसको बिल्कुल अपनी जगह पे सेट करना पड़ेगा, जहाँ खांचे हैं, जहाँ पे निशान है। देखिए मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ इसी कंडीशन में। और ये फ़ोन स्टार्ट हो गया हमारा। कैमरा चेक करेंगे, बैक कैमरा एकदम ओके। ये देखिए बैक कैमरा चल रहा है, फ्रंट कैमरा भी चालू हो गया है। साउंड वेव भी आपको चेक कराता हूँ। इस सारे प्रोसेस में लगभग 1 घंटे का टाइम लग जाता है। ये मैंने काफ़ी फॉरवर्ड करके और फास्ट फॉरवर्डिंग करके वीडियो बनाया है, इस वजह से इतनी जल्दी ख़त्म हो गया। बाकी टोटल लगभग 1 घंटा के आसपास में लग जाता है। ये देखिए साउंड आ गया है।